तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम राहुल और आप देख रहे हैं मिस्टर विलेज हैकर। और आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज मैं आपको रिव्यू कर दिखाऊंगा, जो कि एक सेकंड इस चैनल पे वाटर हीटर का। जैसे कि आप देख ही सकते हैं, तो दिखा दूंगा आपको कि सेकंड अनबॉक्सिंग रिव्यू है वाटर हीटर का। तो चलिए रिव्यू स्टार्ट करते हैं। तो देख ही सकते हैं, मैं फ्लिपकार्ट हमेशा ही खोलता हूँ क्योंकि फ्लिपकार्ट बहुत बढ़िया वाला डील सब आते हैं, इसलिए उसी के साथ साथ आपको दिखाता हूँ मैं वाटर हीटर। जैसे आप देख ही सकते हैं, इसमें अच्छा ही वाटर हीटर है। सस्ता में आप खोजें तो कौन सा मिलेगा? सबसे सस्ता 110 का है, जो उसका प्राइस है 499 रुपीज़, जो ऑफर प्राइस है 77% डिस्काउंट के साथ मिल रहा है 110 रुपीज़ में। इसमें दिखाता हूँ उसमें आप क्या क्या कर सकते हैं। इसमें आप सूप बना सकते हैं, वाटर को गर्म कर सकते हैं और दूध बना सकते हैं, कॉफ़ी गर्म कर सकते हैं। छोटा सा है, बढ़िया है लेकिन। और तो 10 से 11 दिन में आपको डिलीवर घर में हो जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी भी ऑन है, तो ये बहुत अच्छी बात है। और ये पावर कंजप्शन बहुत ही कम वाट लेता है, जो कि 250 वाट, जो कि हल्का डिफ़ॉल्ट लगा क्योंकि सस्ता ही है, पर ठीक ही है। 250 वाट वेट का है, जैसे आप देख ही सकते हैं। उसके बाद आपको मैं बता देता हूँ इसमें और बहुत चीज़। ये मेड इन इंडिया है, आप देख सकते हैं। आप देख ही सकते हैं इसमें मेड इन इंडिया है। इसमें बहुत सारे ठीक ठाक है। आप देख ही सकते हैं कि इसमें नाटक कर बहुत देखिए ठीक ठाक है। तो बस आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो तक जय हिंद जय भारत।